नियम उनके लिए नहीं होते जो उन्हें बनाते हैं पिताजी। रुकिए मत, इस वानर को ऐसा सबक सिखाइए कि अक्षय की आत्मा को शांति मिल जाए। आपके क्रोध का पात्र राम है, हनुमान नहीं। जा वानर, जीवित रहे एक और दिन, ताकि तू अपने गुरु तक मेरा संदेशा ले जा सके। जा कह दे अपने राम से कि राजकुमारी सीता से वो बस अपने सपनों में मिले, क्योंकि मेरे होते उसकी खुली आंखें राजकुमारी सीता को फिर कभी नहीं देख पाएंगी। कह दे अपने राम से कि मेरे होते हुए लंका में उसकी प्रतीक्षा राजकुमारी सीता नहीं, मृत्यु करेगी।